أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأوهينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفتي عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إني رادوه إليك وجاعله من المرسلين فألتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وحامان وجنودهما كانوا خاطئين وقالتي امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون فأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنوب وهم لا يشعرون صدق الله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا جو واقعہ قرآن مجید میں بیان ہوا ہے سورہ قصص کے اندر، اس سلسلے میں ہم جو ہے وہ شروعاتی آیتیں پڑھ رہے تھے. آیت نمبر 7 تک ہم نے کور کر لیا تھا لاسٹ ٹرن پہ، تو آج انشاءاللہ آیت نمبر 7 کی تھوڑی تلاوت ہے اور پھر 8 آن ورڈز ہم انشاءاللہ اس کو کنٹینیو کریں گے. اور پھر جو اللہ تعالیٰ نے اس پورے واقعے پہ جو تبصرہ کیا ہے، چونکہ ہم اس پورے واقعے کو کسی ہسٹوریکل پرسپیکٹو سے نہیں دیکھ رہے، کسی عام تاریخ نگار کی قلم سے جو تاریخ لکھی جاتی ہے اس نگاہ سے نہیں دیکھ رہے، بلکہ اللہ رب العالمین نے جو پوری کمنٹری کی ہے اس پورے واقعے کے اوپر، اللہ نے جو پرسپیکٹو دیا ہے امت مسلمہ کو اس واقعے کے اوپر، اس لینس سے ہم اس چیز کو دیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو آپ یقیناً فرق محسوس کریں گے تاریخی طور پہ، اگر آپ کسی واقعے کو پڑھتے ہیں تو جو ڈیٹیلز زیادہ پرومیننٹ آپ کو نظر آتی ہیں، ضروری نہیں ہے کہ قرآن جب انہی واقعات کو بیان کر رہا ہو تو وہی ڈیٹیلز جو ہیں زیادہ پرومیننٹ نظر آئیں. آپ چھوٹا سا اگزامپل دیکھ لیں، سورہ انفال میں جنگ بدر سے ریلیٹڈ بہت سی چیزوں پہ تبصرہ کیا گیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شمولیت تھی جنگ بدر میں، تو اگر آپ سیرت کی کتابوں میں جنگ بدر کا تذکرہ پڑھتے ہیں، ساری اوتھینٹک روایتوں کے ذریعے بھی، سارے اوتھینٹک چین آف نیریشنز کے ذریعے جو اسٹیبلشڈ روایتیں ہیں ان کو پڑھتے ہیں، تو پیٹرن اور طریقہ جو ہوتا ہے واقعات کو بیان کرنے کا، یا خود صحابہ کا جو واقعات بیان کرنے کا طریقہ ہوتا ہے، وہ آپ بہت مختلف پائیں گے قرآن جب اس پہ تبصرہ کر رہا ہوتا ہے. کیونکہ انسانی کلام جو ہے وہ انسانی ڈسکرپشن کبھی بھی اللہ کے ڈسکرپشن کے کلوز نہیں آ سکتا، اور جن چیزوں پہ صحابہ نے توجہ دی زیادہ، یا جن چیزوں پہ عام انسان تاریخ لکھتے وقت توجہ دیتا ہے، قرآن کا جو انداز بیان ہے، تبصرہ کرنے کا طریقہ ہے، وہ بالکل مختلف ہوتا ہے. تو قرآن جب تبصرہ کر رہا ہے سورہ انفال کے اندر جنگ بدر کا، تو اس میں یعنی فوج کس طرح سے سیٹ اپ کی گئی تھی، کون کس پہاڑ پہ تھا، ہے نا، اور کس طرح سے فوج کو ڈسٹریبیوٹ کیا گیا تھا، جنگ کس موقع پہ شروع ہوئی، کس وقت شروع ہوئی، ان سب چیزوں پہ آپ دیکھتے ہیں ان کی ڈیٹیل زیادہ قرآن مجید میں نہیں ملتی. اس کے برعکس صحابہ کرام اس وقت کیا سوچ رہے تھے اس کا تبصرہ قرآن میں ملتا ہے، کفار اس وقت کیا سوچ رہے تھے اس کا تبصرہ قرآن میں ملتا ہے. یعنی قلبی کیفیت جو ہے، اندرونی کیفیت جو صحابہ کرام کی تھی، یا مسلمانوں کی تھی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی، یا کفار کی تھی، اس پہ قرآن تبصرہ زیادہ کرتا ہے بنسبت تاریخی ڈیٹیلز پہ، جو کہ ایک انسان جب تاریخ لکھتا ہے تو ان پہ زیادہ توجہ دیتا ہے. ظاہر انسان واقف نہیں ہو سکتا قلبی حالات سے. تو جو قرآن کا اپروچ ہے قصص کو بیان کرنے کا، واقعات بیان کرنے کا، وہ باطنی اپروچ ہے، جس کو یوں اگر کہہ لیجیے، اگر کوئی کسی ٹرمز میں سمجھایا جائے تو باطنی انداز ہے قرآن کا. اس کے برعکس انسانی طریقہ دوسرا ہوتا ہے. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے اس پورے واقعے کو بیان کرنا شروع کیا کہ جب ہم نے موسیٰ کی ماں کی طرف وحی کی، اب جب موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہو گئی ہے، اور ہم نے بتایا تھا فرعون کس طرح جو بنی اسرائیل میں پیدا ہونے والے بچوں کو قتل کر دیتا تھا، مردوں کو، تو جب یعنی بہت زیادہ پیدا قتل و غارت گری بنی اسرائیل میں بہت زیادہ ہو گئی اور بچوں کی تعداد بالکل کم ہو گئی، تو فرعون کو سجیشن یہ دیا گیا کہ آپ ایک سال بنی اسرائیل کے بچوں کو قتل کریں اور ایک سال نہ کریں. تو اللہ تعالیٰ کی مرضی کچھ یوں تھی کہ موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش اسی سال ہوئی جس سال قتل ہونا تھا. اللہ تعالیٰ یعنی اس کی مصلحت ہے، اس کی حکمت ہے، موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش اس سال ہونی تھی جس سال فرعون نے قتل کا ارادہ کیا. اب موسیٰ علیہ السلام کی ماں پہ پریشانی غالب آئی، انہوں نے سوچا کہ اب کیا کیا جائے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے جانب وحی کی کہ
जब तुम्हें अभी इस बच्चे को दूध पिलाती रहो, और जब तुम्हें खदशा महसूस हो, खौफ महसूस हो, तो इसको पानी में डाल देना। इसको यानी पानी का सोर्स कौन था इजिप्ट में? नाइल थी, और जो पूरा एस्टेब्लिशमेंट था वो नाइल के दोनों तरफ था। एक यानी आप यूं समझ लीजिए कि रिवर नाइल जो है वो उसके इर्द गिर्द ही पूरी की पूरी सिटी इस्टेब्लिश थे फिरौन के ज़माने में, और बहुत ज़माने बाद तक जो इस्टेब्लिशमेंट का तरीका रहा है वो नाइल के इर्द गिर्द ही रहा है। और आप दौरे अव्वल से ही देखते हैं कि इंसानी सिविलाइजेशन जो है वो हमेशा से रिवर के अराउंड या नदी के अराउंड ही उसका नशोनुमा और इरतका हुआ है। उसकी वजह भी बहुत सारी है, बहरहाल वो अभी मौजूद गुफ्तगू नहीं है। तो इन सारे लोगों के, बनी इसराइल के और फिरौन के तमाम महलात और घर जो बनी इसराइल के हुआ करते थे, और मिस्र में आम सिटीजन्स के जो घर हुआ करते थे, वो सब के सब नदी के किनारे हुआ करते थे। तो अब मूसा अलैहिस्सलाम की माँ को अल्लाह ताला ने क्या हुक्म दिया कि अगर तुम्हें खदशा महसूस हो मूसा की सेफ्टी को लेके, तो इसको पानी में डाल देना। अच्छा, आप इस चीज़ को समझ लीजिए कि अल्लाह ताला के जो ये हुक्म है ये किस नौइयत का है। एक तरफ खदशा महसूस हो रहा है फिरौन के सिपाहियों से, तो उनसे बचने के लिए अल्लाह ने क्या हुक्म दिया? पानी में डाल दो। एक बच्चे के लिए को पानी में डाल देना जो तैरने की भी सलाहियत नहीं रखता हो, जो यानी समझिए खुद से अपना प्रोटेक्शन भी नहीं कर सकता हो, अपना खाना खुद से नहीं खा सकता हो, ये अकली एतबार से, अकली पैरामीटर पर देखा जाए तो ये बहुत अकलमंदी वाला कोई हुक्म नहीं था अगर इंसानी अकल के बिना पे देखा जाए। लेकिन चूंकि अल्लाह ताला की ज़ात जो है वो मोहताज नहीं है पानी में किसी चीज़ को सेव करने के लिए या ज़मीन पर किसी चीज़ को सेव करने के लिए, तो अल्लाह ताला अपने हिकमत के तहीं कुछ काम करता है। अगर उसके हुक्म को उस एतबार से पूरा किया जाए जिस एतबार से अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है, तो सेफ्टी की जिम्मेदारी जो है वो अल्लाह की हो जाती है। तो हुक्म दिया कि पानी में डाल दो। अब ये देखिए, एक और एतबार से ये हुक्म बड़ा क्रिटिकल था कि एक तो पानी में डालना है, और पानी में डालने के नतीजे में ये होता है कि तमाम जो शहर आबाद है वो उस शहर से होते हुए गुजरेगा वो पानी। तो शहर में जो चीज़ छुपी रह सकती थी मूसा अलैहिस्सलाम की माँ के घर में, वो अब बिल्कुल सबके सामने आ जाएगी। यानी द मोस्ट, जिसको कह सकते हैं कि सबसे ज़्यादा खतरनाक तरीके से मूसा अलैहिस्सलाम को खतरात में भेज देने का जो हुक्म वो एक जगह जमा किया जा सकता था, वो सब अल्लाह ने एक जगह जमा कर दिया कि पानी में भी डाल दो। और पानी का सोर्स ऐसा है कि वो तमाम घरों से होते हुए, फिरौन के महल से होते हुए बहता था। गोया कि सेफ्टी, अगर अकली पैमाने पे देखा जाए तो सेफ्टी का कोई चांस ही नहीं था मूसा अलैहिस्सलाम। बहरहाल मूसा अलैहिस्सलाम की माँ ने अल्लाह ताला पे यकीन रखा और तवक्कुल किया, और फिर मूसा अलैहिस्सलाम को पानी में डाल दिया। एक मिनट के लिए आप पॉज कर रहा हूँ मैं आपको। जी, फिर मूसा अलैहिस्सलाम को की माँ को अल्लाह ताला ने जो यानी उनको इत्मीनान दिलाया है वो ये है कि इन्ना रादूहू इलैकी, कि हम इस बच्चे को वापस तुम्हारी तरफ लेके आएंगे, वजाइलुहू मिनल मुरसलीन, और इस बच्चे को अपने रसूलों में बनाएंगे, अपने पैगंबरों में बनाएंगे। फअल्तकताहू आलू फिरआउन नलियकून लहुम उदुवुन हजनन। अब अल्लाह ताला ने वाकई का मजीद तबसरा किया है कि जब ये बच्चा बहते हुए फिरौन के बागात से गुजर रहा था, अब ये फिरौन का जो महल था उसके दरमियान से ये नहर गुजरती थी, तो ये समझिए कि एक तरह से कि शेर के मांद में जाके शेर के मुंह में हाथ डालने का मानिंद ये हुक्म था। लेकिन अल्लाह ताला को जो चीज़ मकसूद होती है वो अल्लाह ताला पूरा करके दिखाता है, लिहाजा वो फिरौन के बागात से गुजरने लगा तो जो फिरौन के कुछ काम करने वाले थे उस जगह पे, उन्होंने उस बच्चे को देख लिया, तो वो ले जाके मूसा फिरौन की और फिरौन की जो वाइफ थी उसके पास इस बच्चे को ले गए। लियकून लहुम अदुम व हजनन। अब फिरौन और इस, यानी अल्लाह ताला ने यहाँ पे एक तबसरा किया है कि फिरौन ने जब उसको उठा लिया उस बच्चे को, तो ये वाकया हुआ ही इसलिए ताकि हम इस बच्चे को उनके दुश्मनी और उनके गम का रीजन बना दें। गोया के अल्लाह ताला ने इस वाक़े के जो तबसरा बयान किया है वो ये किया है कि जब फिरौन और उसकी बीवी ने उसको उठा लिया, उस मूसा अलैहिस्सलाम के बच्चे को, तो अल्लाह ताला ये कहना चाह रहा है कि हमने इस बच्चे को इनका दुश्मन बनाना है, और हमने इस बच्चे के जरिए फिरौन को और उसके मानने वालों को गम पहुंचाना है। गोया कि ये अपने हाथों से वो गम खरीद रहे थे फिरौन वाले। इन्ना फिरौन व हामान व जुनूदुहुमा कानू खातीन, कि बेशक फिरौन
और जो उसके फौज वाले थे, और हामान, हामान जो था वो प्राइम मिनिस्टर था फिरौन का, ये सब के सब खताकार थे, गुनाहगार थे। वकालत इमरातु फिरऊन कुर्रतु आइनिल ली वलक। अब मूसा अलैहि सलाम के की जो शख्सियत थी उसकी मोहब्बत अल्लाह ताला ने जो है वो फिरौन की बीवी के दिल में डाल दी। तो उसने क्या कहा कि फिरौन की बीवी ने कहा कुर्रतु आइनिल ली वलक कि शायद ये कि ये बच्चा जो है वो हमारी आंखों की और तुम्हारी आंखों की ठंडक बन जाए, आप इसे कत्ल ना करें। गोया कि अल्लाह ताला को जब किसी को महफूज रखना होता है, जब किसी की हिफाजत करनी होती है, तो अल्लाह ताला उसके दुश्मनों के दिल में भी कुछ वक्त के लिए, कुछ देर के लिए नरमी पैदा कर देता है। क्योंकि ये सारी पूरी कायनात के जो इंसिडेंट्स होते हैं, पूरे कायनात के जो वाकयात होते हैं, एक के बाद एक एक दूसरे पर डिपेंडेंट होते हैं, और अल्लाह ताला अपनी तदबीर के तहत बाज दफा दुश्मनों के दिल में भी या तो रहम पैदा कर देता है, या दुश्मनों के दिल दिमाग को उस तरफ रागिब नहीं होने देता। जैसे आप हिजरत के मौके का एग्जाम्पल देख सकते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सैयदना सिद्दीक अकबर जो हैं वो गार हिरा में बैठे हुए हैं, और कुफ्फार कुरैश वहां तक पहुंच गए हैं, और सैयदना सिद्दीक अकबर ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि अल्लाह के रसूल, अल्लाह की कसम, अगर ये अपने पैरों को की तरफ भी देख लेंगे तो हमें पकड़ लेंगे, हमें देख लेंगे। लेकिन अल्लाह के रसूल का कमाल तवक्कुल का आलम ये था। अब आप ये समझें कि सैयदना अबू बकर सिद्दीक के ईमान का भी हम तसव्वुर नहीं कर सकते, लेकिन ये वो मौका था जब हुजूर की जिंदगी के लिए, हुजूर की प्रोटेक्शन के लिए अबू बकर सिद्दीक भी परेशान हो गए। तब हुजूर ने फरमाया कि गम ना करो अबू बकर, तुम्हारा क्या ख्याल है उस शख्स, उन दो शख्सों के बारे में जिनका तीसरा जो है वो अल्लाह है, यानी हम दोनों का तीसरा अल्लाह है, लिहाजा अल्लाह ताला हमारी प्रोटेक्शन करेगा। और हुजूर चूंकि जानते थे कि इस दीन को दुनिया के अंदर गालिब होना है और इस दीन की तमाम तबलीग हुजूर के जमाने में हो जानी है, हुजूर के जरिए हो जानी है, कम से कम जजीरतुल अरब में, तो आप पे ये बात बिल्कुल वाजह थी कि अल्लाह ताला आपकी हिफाजत करेगा। तो यही बात है कि जब अल्लाह ताला किसी की हिफाजत का ठान लेता है या किसी की हिफाजत का इरादा कर लेता है, तो फिर अल्लाह ताला या तो दुश्मनों के दिल को नरम कर देता है वक्ती तौर पे, या दुश्मनों के दिमाग को उस मुकाम तक नहीं पहुंचने देता, या फिर बाज़ दूसरे लोगों के दिलों को नरम कर देता है। जैसे अल्लाह ताला ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अंसार मदीना का दिल जो है वो मदीना वालों का दिल नरम कर दिया, और उन्होंने जो है वो आपको हाथों हाथ लिया और बड़े मोहब्बत के साथ कबूल किया। गोया कि ये सारे प्रोसेसेस जो होते हैं दुनिया के अंदर, हिस्टोरिकल कोई भी इंसिडेंट होने वाला हो उसके लिए जो भी प्रोसेसेस होते हैं वो अल्लाह ताला के जरिए प्लान्ड होते हैं, उसमें इंसानों की तारीफ नहीं होती। तो अल्लाह ताला कह रहा है कि हमने फिरौन और हामान को चूंकि मजा चखाना था, इसीलिए हमने फिरौन की बीवी के दिल में जो है वो एक मोहब्बत का एलिमेंट जो है, एक रहमत का एलिमेंट डाल दिया, और उसने फिरौन से रिक्वेस्ट की कि आप इस बच्चे को कत्ल ना करें, ला तख्तलूहू, इसे कत्ल ना करें, असा अनफाना औ नतखिजुहू वलदन, कि मुमकिन है कि अल्लाह ताला, मुमकिन है कि इसके जरिए हमें नफा हो जाए या हम इसे बेटा बना लें। वहुम ला यशऊरून, हालांकि वो वाकिफ नहीं थे इस बात से। अब ये अल्लाह ताला ने थोड़ा सा तबसरा किया कि वो इस बात से वाकिफ नहीं थे, जो वो एक्शन लेने वाले थे, जो वो काम करने जा रहे थे, उसकी इस तमाम डिटेल से वो वाकिफ नहीं थे। लेकिन अल्लाह ताला ने मूसा अलैहि सलाम फिरौन की बीवी के दिल में वो एक नरमी पैदा कर दी, जिसके जरिए जो है मूसा अलैहि सलाम का नशोनुमा होना था, परवरिश होनी थी। आप यही मिसाल जो है वो आप वहां देखते हैं यूसुफ अलैहि सलाम के केस में, जब वो गवर्नर इनको खरीद के लेके आता है तो अपनी बीवी से कहता है कि इसका इकराम करो, इस गुलाम की हिफाजत करो, और इसके साथ जो है सही सलूक करो, हो सकता है कि हम इसे अपना बेटा बना लें। वह कि जब वो गुलामी का दौर था उस जमाने में ये तसव्वुर नहीं किया जा सकता था कि भाई किसी गुलाम को बेटा बना लिया जाए, लेकिन अम्बिया अलैहिस्सलाम की शख्सियत बचपन से ही कुछ ऐसी होती है, उसमें ऐसी जाज़बियत होती है कि देखने वालों के दिल में एक अजीब किस्म की मोहब्बत पैदा हो जाती है, जो हम यहाँ भी इस एग्जाम्पल के जरिए देख रहे हैं कि आसिया जो कि हजरत आसिया जो फिरौन की बीवी थी, उनके दिल में एक मोहब्बत, एक रहमत का एलिमेंट पैदा हो गया मूसा अलैहिस्सलाम को देख के, और उसने ये उम्मीद जाहिर की कि हो सकता है कि हम इसे अपना जो है बेटा बना लें। असबहा फवादु उम्मी मूसा फारिगन, और सुबह होते होते मूसा अलैहि सलाम यानी नेक्स्ट डे तक मूसा अलैहि सलाम की जो माँ थी उनके उनकी कल्बी कैफियत कुछ यूं हो गई। जाहिर है उन्होंने अपने बेटे को पानी में डाल दिया है और उनको बिल्कुल कुछ भी वाकफियत नहीं है कि बच्चा कहाँ गया, और पानी में बच्चा डूब भी सकता है, डूब सकता है क्या, ज्यादातर चांस है कि डूब जाएगा, लेकिन अल्लाह ताला ने हिफाजत का जिम्मा लिया है तो एक दिल को जरा इत्मीनान था। लेकिन माँ का दिल जो होता है वो यानी रैशनल बुनियादों पे नहीं सोचता, वो बाज दफा जो है वो इरेशनल भी हो जाता है। तो अल्लाह ताला के वादे के बावजूद मूसा अलैहिस्सलाम की माँ के दिल के अंदर एक
अजीब किस्म की बेचैनी पैदा हो गई, और उस बेचैनी को अल्लाह ताला ने जो वर्ड इस्तेमाल किया है वो फारिगन, फारिगन कहते हैं बिल्कुल एम्प्टी हो जाना, यानी कल्ब की वो कैफियत के जिसको आप दूसरे वर्ड्स में डिफाइन नहीं कर सकते, अंग्रेजी में उसके लिए हम यूज करते हैं एम्प्टी, यानी ऐसी कल्बी कैफियत कि कुछ किसी काम में दिल ना लगे, किसी चीज की तरफ ध्यान ना जाए और किसी चीज को करने की रغبत महसूस नहीं हो, गम की वो इंतहा, वो कैफियत जो होती है डिप्रेशन की अजीम कैफियत, उसको कहते हैं। तो मूसा अलैहिस्सलाम की माँ की कल्बी कैफियत ये हो गई, इनका आदत लतुब्दी बिही लौला रबतना आला कल्बिहा, कि अगर हम मूसा अलैहिस्सलाम की माँ के कल्ब को ठंडक और इत्मीनान नहीं पहुंचाते, अल्लाह ताला कह रहा है, तो करीब था कि वो ये बात जाहिर कर देती लोगों को। अब आप जरा तसव्वुर करें कि अल्लाह ताला ने जो प्लानिंग की थी कि मूसा अलैहिस्सलाम की माँ की हिफाजत करनी है फिरौन के महल के अंदर, ये तो तब मुमकिन था ना जब फिरौन को मालूम नहीं हो कि ये बनी इसराइल का बच्चा है। लेकिन आप ये समझें कि अगर मूसा अलैहिस्सलाम की माँ इस बात को जाहिर कर देती तो ये चर्चा फैल जाता शहर के अंदर और फिरौन जो है वो बच्चे को कत्ल कर देता। तो अल्लाह ताला के अहकाम जो बज़ाहिर कभी कभी नुकसानदेह भी महसूस हों, उससे इंसान अगर बचने की कोशिश करता है अपने तई फायदा सोच के। अब मूसा अलैहिस्सलाम की माँ जाहिर है कि अगर रैशनल बुनियादों पर फैसला करती तो वो ये करती कि यार लोगों को बता दें कि यार हमने अपने बच्चे को पानी में डाल दिया है, कोई इसको बचा ले जाके, है ना, तैर करके। तो आम इंसान यही करेगा, यही करना भी चाहिए, अकल का तकाजा है कि यही करना चाहिए आम हालात के अंदर। लेकिन चूंकि अल्लाह का हुक्म इसके बरअक्स था, तो उन्होंने अल्लाह के हुक्म पे तवक्कुल किया, अल्लाह के हुक्म पे भरोसा किया। उसका नतीजा ये हुआ कि उस भरोसे के नतीजे में मूसा अलैहिस्सलाम की जान बच गई, और अगर वो अपनी अकली बुनियाद पे अल्लाह के हुक्म के मुखालिफ करते हुए लोगों को बता देती तो मूसा अलैहिस्सलाम का कत्ल हो जाता बचपन के अंदर ही। तो यूं समझिए कि जब अल्लाह ताला का हुक्म सामने आ जाए तो उसके मुकाबले में अकली दलायल जो है वो हैसियत नहीं रखते, क्योंकि अकली दलायल जो इंसान के होते हैं वो महदूद फैक्ट्स के बेसिस पे होते हैं। चंद चीजें इंसान जानता है, उसी के बेसिस पे एक्सट्रापोलेट करता है, सोचता है कि ये ऐसे होनी चाहिए, ये ऐसी होनी चाहिए। लेकिन अल्लाह ताला चूंकि आसमान और जमीन के तमाम हकायक से और तमाम जमान और मकान के तमाम हकीकतों से अल्लाह ताला वाकिफ होता है, लिहाजा अल्लाह ताला का जो हुक्म होता है वो तमाम चीजों को कंसिडर करके होता है। लिहाजा इनफाइनाइट गैर महदूद लामहदूद इल्म से कोई हुक्म अगर आए तो उस हुक्म को काटा नहीं जा सकता महदूद अकल के जरिए दलायल देके। तो ये एक बात थी जो समझनी जरूरी है। तो अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम की माँ के कल्ब को थोड़ी ठंडक पहुंचाई, अला कल्बिहा रबतना अला कल्बिहा, कि उनके कल्ब को जो है वो थोड़ी ठंडक पहुंचाई, लितकूना मिनल मोमिनीन, ताकि वो मोमिनों में शामिल हो जाएं। गोया आप यूं समझ लीजिए कि मूसा अलैहिस्सलाम की माँ बड़ी नेक खातून थी, लेकिन नेक से नेक लोगों को भी बाज दफा अल्लाह ताला की तरफ से जो है वो इत्मीनान का नुजूल, तवक्कुल का नुजूल, और अल्लाह ताला की तरफ से जो शरह सदर है उसकी जरूरत पड़ती है। कोई भी मखलूक कितना भी बड़ी हस्ती क्यों ना हो जाए, वो अल्लाह ताला की अता करदा रहमत से बेनियाज नहीं हो सकता, इंडिपेंडेंट नहीं हो सकता। लिहाजा हम और आपकी तो कोई हैसियत ही नहीं है, हमारा और आपको शुमार जो है वो बहुत ही निचले तबके के मुसलमानों में होगा ईमान के बुनियाद पे अगर कैटेगराइज किया जाए तो। लेकिन आप यूं समझिए कि बहुत अल्लाह वाले जो होते हैं, बहुत अल्लाह के करीब लोग जो होते हैं, जो बहुत बुलंद मुकाम पे फायज होते हैं, वो भी मखलूक पे तो डिपेंडेंट नहीं होते, जैसे हम और आप मखलूक पे भी डिपेंडेंट होते हैं, एक दूसरे की मदद लेते हैं हर चीजों हर चीज में, एक दूसरे को नसीहत करते हैं ताकि हमारे अंदर जो है मजबूती आ जाए। लेकिन जो ईमान और तकवे में बहुत आला मुकाम पे भी फायज होते हैं, उनमें से कोई भी अल्लाह ताला से इंडिपेंडेंट नहीं हो सकता, अल्लाह ताला की रहमत से बेनियाज नहीं हो सकता, अल्लाह ताला की रहमत की उसको जरूरत हर मौके हर साथ होती है। खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ किया करते थे कि अल्लाह ताला मेरे कल्ब को मजबूती दे और इस बात इस चीज में सबात अता फरमा, इस चीज में तमकीनियत अता फरमा कि मैं तेरे दीन के पैगाम को पहुंचा सकूं। तो कोई भी मखलूक अल्लाह की जब अफजलुल मुरसलीन मुरसलीन जिनको कहा जाए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम मखलूकात में सबसे ऊंचा मुकाम जिनका है, वो भी जब अल्लाह ताला पर डिपेंडेंट है अपने कल्ब की तसही के लिए, अपने कल्ब को अपने जगह पर रखने के लिए, उसकी मजबूती के लिए, तो कोई अल्लाह की मखलूक जो है वो अल्लाह से इंडिपेंडेंट नहीं हो सकती अपने यूं समझ लीजिए कि अपने वजूद को बरकरार रखने में और ईमान पे तकवा पे और अल्लाह ताला की रजाजोई पे कायम रहने के लिए। कोई भी मखलूक जो है वो अल्लाह ताला से इंडिपेंडेंट नहीं हो सकती। इस बात पे जो है वो मैं अपनी बात आज की ख़त्म करूंगा आयत नंबर 10 पे, और इंशाल्लाह मैं उम्मीद करता हूँ कि आयत नंबर 11 ऑनवर्ड्स जो है वो इंशाल्लाह नेक्स्ट संडे को सेम टाइम पे हम लोग शुरू करेंगे। तो यहाँ पे अपनी बात को ख़त्म करते हैं और सवाल जवाब के लिए 5 मिनट हम वेट करेंगे। वा आखिरु दावाना वल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।